हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस, आज हम जानेंगे एस्थालिन सिरप के बारे में, इसके यूजेस के बारे में, इसके डोजेस के बारे में, इसको कितना लेना है इसके बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके यूजेस के बारे में। एस्थालिन सिरप में साल्बुटामॉल सल्फेट फार्मूला मिला है। साल्बुटामॉल क्या करता है, जैसे हमारे कफ जम गया हो हमारे गले में, या बहुत ज़्यादा खांसी आ रही हो, तो ये कफ को निकालता है, रिड्यूस करता है, जिससे खांसी में राहत मिलती है और हमारे गले को काफ़ी सुकून मिलता है। सिप्ला कंपनी इसको बनाती है और इसकी प्राइस ज़्यादा नहीं है, शायद 19 या 20 रुपए की इसकी प्राइस होती है, और खांसी के लिए बहुत अच्छी सिरप मानी जाती है। तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर